जस्ट इमेजिन। क्योंकि उसका दिमाग खराब है। आप जानते हैं उसे, तो ये भी जानते होंगे कि कितना बचपना भरा हुआ है उसके अंदर। सपनों की दुनिया में रहती है, समझती हमेशा वैसा ही होगा जैसा वो चाहती है। तू ओरिजिनल पीस है, मालूम है ना तुझे? ऐसा दूसरा नहीं है। तुम अपने आप को बहुत पसंद करती हो। बहुत। तुम्हें उठाकर म्यूजियम में रखना चाहिए। टिकट लगनी चाहिए तुम्हें देखने के लिए।